चलो गए यार, बुला रहे कामेलो को। अरे साला ब्रश कर रहा है अभी तक, बताओ दोपहर में कौन ब्रश करता है भाई। चलो ब्रश भी नहीं किया ढंग से और भाग गया उधर। लिफ्ट में शिफ्ट हो गया। भाई सोते जाग से निकल भी गया है लिफ्ट से। तो जूते अगर निकाल कर भागेगा अभी चूतिया। तो सारा स्विमिंग पूल नहाने भी जाना है अभी इसको। अच्छा सीन है। ले भाई, तो मैं सीधा समझ में आ गया ये। लाइक कर दो भाई।